अरे मेरे राम स्वामी, तुम जल्दी डायमंड को खोद कर निकालो, हमें उसे बेचकर लैम्बोर्गिनी लेना है। हाँ चिंटू की मम्मी फाइनली निकाल लिया। अब ये लो, इसे संभाल कर रखो। अब मैं दूसरे डायमंड को निकालने का ट्राई करता हूँ। अगर वो भी मिल गया तो हम लोग बहुत अमीर हो जाएंगे। अरे चिंटू के पापा, आप मेरी बात सुन रहे हो? अरे क्या है, क्यों इतना चिल्ला रही हो? अब हम लोगों का ये धंसना टूटने वाला है। तुम उन दोनों डायमंड को छोड़ दो, मैं तुम्हें ऊपर खींच रहा हूँ। थैंक यू चिंटू की मम्मी, तुमने मेरी जान बचा ली। अब चलो हम लोग इसी डायमंड को लेकर अपना संसार चलाएंगे। अरे जानू, तुम उन दोनों का बात मत सुनो, तुम उस डायमंड को जल्दी से निकालो। हाँ सीमा की मम्मी, मैं वही निकाल रहा हूँ, पर ये भी धंसना टूट रहा है। नहीं नहीं, ये धंसना टूट नहीं रहा है, ये तो बस ऐसे ही हो रहा है। तुम डायमंड को खोदते जाओ, कुछ नहीं होगा। अच्छा ठीक है, लेकिन ये क्या, हम दोनों तो समुद्र में गिर गए। दोस्तों अब आप लोग लाइक सब्सक्राइब करके हमारी जान बचाओ।